الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب يا رمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے ساتھ وہ باتیں ہیں جن کو لوگوں نے اختیار کیا ہوا ہے اپنایا ہوا ہے گرچہ کہ وہ باتیں سلف صالحین کے منہج سے نہیں ہیں تو آج بہت سارے لوگ منہج کی بات کرتے ہیں تو چلیے ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ واقعی صحیح منہج کیا ہے منہج کیا ہے جس پر سلف صالحین قائم تھے تو اس سلسلے میں جو باتیں ہمارے ساتھ آج کی اس درس میں ہیں اس میں سے دو باتیں آج کی اس مختصر سے وقت میں ہم لیں گے لَيْسَ مِن مَنْهَجِ السَّلَفِ الرُّكُونَ إِلَى الدُّنْيَا وَتَرْكُ الْعَمَلْ لِلْآخِرَةِ سلف کا یہ طریقہ نہیں ہے سلف کا یہ منہج نہیں ہے کہ دنیا کی طرف مائل ہوں سارا دنیا کو سمجھیں ساری چیزیں دنیا کو سمجھیں اور آخرت کے لیے عمل کرنا چھوڑ دیں یہ سلف کا طریقہ نہیں ہے دنیا کی طرف پوری طریقے سے مائل ہو جانا اور آخرت کو چھوڑ دینا یہ سلف کا طریقہ نہیں ہے تو آج کے زمانے میں آج ہم دیکھتے ہیں کہ ساری ہماری تگ و دو اکثر لوگوں کی کوششیں دنیا تک محدود ہو کر رہ گئی ہیں صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے کہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی اس جہنم سے بچنے کی کوشش کرے جو جہنم اللہ تعالیٰ نے بھڑکا دی ہے اس کی آگ بھڑک رہی ہے تو کہتے ہیں کہ جہنم میں ایک پتھر ڈالا گیا جیسے اس میں بتایا گیا صحیح مسلم کی حدیث ہے خالد بن عمیر العدوی رضی اللہ عنہ سے وہ کہتے ہیں کہ عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہ نے ہمیں خطبہ دیا تو کہا ان الحجر یلقا من شفیر جہنم جہنم میں ایک پتھر ڈالا جاتا ہے فیہوی فیہا سبعین عاما 70 سال تک وہ پتھر جہنم میں گر رہا ہوتا ہے ولا یدرک لہا قعرا لیکن وہ جہنم کی گہرائی کو نہیں پہنچ سکتا اب اندازہ لگائیے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جہنم سے بچائے جہنم کی کیا وہ گہرائی ہوگی جہنم کتنا گہرا ہوگا کتنا بڑا ہوگا کہ ایک پتھر اس میں ڈالا جائے 70 سال تک وہ پتھر اس میں گرتا رہے لیکن 70 سال بعد بھی وہ اپنی منزل کو نہ پہنچے اور نچلی سطح کو نہ پہنچے واللہ لتملأن الجحیم واللہ لتملأن الجحیم قسم خدا کی جہنم بھری جائے گی اتنی بڑی جہنم
भरी जाएगी। वाजिब तुम, क्या तुम्हें ताज्जुब है कि अल्लाह ताला इतने बड़े जहन्नम को लोगों से भरेंगे? लेकिन साथ साथ ये भी बतला दिया गया, इस बात की भी सफाई कर दी गई, وَلَقَدْ ذُكِرَ لَنَا أَنَّ مَا بَيْنَ مِصْرَعَيْنِ مِنْ مَصَارِعِ الْجَنَّةِ مَسِيرَةَ أَرْبَعِينَ سَنَةِ, اس بات کو بھی بتا دیا گیا کہ جہنم کے جو دو پھاٹک ہیں, جہنم کے دروازے کے جو دو پھاٹک ہیں, مَسِيرَةَ أَرْبَعِينَ سَنَةِ, اتنے اس چوڑے ہیں دروازے کے, جنت کے دروازے کے جو फाटक दरवाजे के दरमियान का जो फैसला, जो फासला है, 40 साल के बराबर का फासला है। अल्लाह अकबर, कितने लोग उस जन्नत को पार करेंगे, बैक वक्त कितने लोग उस जन्नत में दाखिल होंगे कि जिस जन्नत के दरवाजे की उसात इतनी लंबी हो कि दो फाटकों के दरमियान उसकी चौखट इतनी चौड़ी हो, 40 साल का फासला हो। अल्लाह अकबर। और एक ऐसा भी दिन आएगा, وَلَيَأْتِيَنَّ عَلَيْهِ يَوْمْ وَهُوَ كَغِيظٌ مِّنَ الزِّحَامِ, एक ऐसा भी दिन आएगा कि जन्नत का वो दरवाजा भीड़ से कचाकच भरा हुआ होगा। ये अल्लाह की बनाई हुई जन्नत है, जिसकी नेमतें, जिसकी वसात, जिसके आराम की चीज़ें आपके मेरे छोटे से दिमाग में आ नहीं सकती, लेकिन हदीसों में बतला दिया गया है ताकि हम आखिरत की तैयारी करें और दुनिया से कटकर थोड़ा आखिरत की तरफ माइल होने की कोशिश करें। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरत फातिर आयत नंबर 5 में अल्लाह ने बड़ी तफसील से बयान कर दिया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. سورة فاطر. أي لوغو. إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ, بے شک اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے, اللہ کا وعدہ سچا ہے, وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا, اللہ تعالیٰ سے زیادہ سچ کہنے والا کون ہے, فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا, دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے, وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ, اور کہیں تم اللہ سے دھوکے میں نہ رہو کہ اللہ کی پکڑ سے, کہ کہتے رہو اللہ رؤوف ہے رحیم ہے, بے شک اللہ رؤوف اور رحیم ہے لیکن عزیز اور ذو انتقام بھی ہیں, جبار بھی ہیں, مہیمن بھی ہیں۔ اسی لیے بہت ساری قرآن آیات اور احادیث آئی ہیں کہ آدمی دنیا سے اتنا دل نہ لگائے, آخرت کی تیاری کرنے کی آدمی کوشش کرے, لیکن یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود بھی لوگ ہیں کہ دنیا کی طرف راغب ہیں, دنیا بسانے کی فکر میں ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, اکثروا ذکر ہاضم اللذات, ایسی چیز کو یاد کرو جو لذتوں کو ختم کر دینے والی ہے, وہ موت ہے, فَإِنَّهُ لَمْ يَذْكُرْهُ أَحَدٌ فِي ضَيْقٍ مِّنَ الْعَيْشِ إِلَّا وَسَّعَهُ عَلَيْهِ, اگر کوئی آدمی موت کو یاد کر کر چلتا ہے اپنی زندگی میں تو اس کی رزق کشادہ ہو جاتا ہے۔ وَلَا ذَكَرَهُ فِي سِعَةٍ, تو فَإِن لَمْ يَذْكُرْهُ أَحَدٌ فِي ضَيْقٍ, اگر کوئی مشکل کے وقت میں اسے یاد نہیں کرتا ہے زندگی میں تو کہتے ہیں کہ اس کی مشکلیں اور بھی یہ ہو جاتی ہیں, تو آدمی کو ہمیشہ موت کو یاد کرتے رہنا چاہیے تاکہ اس کی زندگی میں خیر و برکت ہو, اس کی زندگی میں برکت ہو, تاکہ آخرت کی تیاری وہ کر سکے۔
तो इसी तरह कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जिसको इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है, अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है जिसमें कहते हैं इन दुनिया हुलवतुन खदरा, दुनिया बड़ी मीठी है, बड़ी सब्ज है। तो इस तरह से दुनिया हर एक को प्यारी है, हर कोई नहीं चाहेगा कि दुनिया उसे ना मिले, कोई ये नहीं कहेगा कि मुझे दुनिया नहीं चाहिए, सब चाहेंगे, चाहे वो वाइदीन हो, मुर्शिदीन हो, मशायख हो, पीर हो, फ़कीर हो या दरवेश हो, सब चाहते हैं कि दुनिया मिले। बहुत कम अल्लाह वाले हैं जो सादगी और कनाअत की ज़िंदगी को पसंद करते हैं, वरना आम तौर से दुनिया हर एक को प्यारी है जैसे हदीथ में बताया गया है। وَإِنَّ اللَّهَ مُسْتَخْلِفُكُمْ فِيهَا, और ये भी हदीस में बता दिया गया कि अल्लाह ये दुनिया तुम्हारे हवाले करेगा, ये दुनिया तुम्हें देगा, ये दुनिया तुम पाओगे किसी न भी किसी हैसियत से। ये ज़रूरी नहीं है कि अगर मेरा पड़ोसी करोड़ों का मालिक हो तो मैं भी करोड़ों का मालिक हो जाऊँ, चंद सिक्कों का मालिक ही सही, अल्लाह आपको मुझे ज़रूर बनाएगा और उसी में हमारी आजमाइश होगी। फयंदुर कैफ़त अमलून, और अल्लाह ताला ये कैफ़त अमलून, अल्लाह देखेगा कि तुम्हारा अमल कैसे है। दुनिया तो तुम्हें दे दिया गया, दुनिया तुम्हें दे दी गई, और अल्लाह देखेंगे कि तुम्हारा अमल कैसे है। वत्तकुन्निसा, ख़ास कर जो बात बताई गई, औरतों से डरो। औरतों से डरो का मामला ये नहीं कि औरत से डरो, औरतों के शर और फसाद से, उनके ज़रिए से दुनिया में मशगूल हो जाना, दुनिया तलबी की ख्वाहिश करना, ऐसा ना करो। औरत एक ज़रूरत है, अल्लाह ताला ने औरत अंबिया के ताल्लुक से कहा वलकद अरसलना रुसुलन मिन क़ब्लिक वजअलना लहुम अज़वाजन वज़ुर्रिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि आपसे पहले जितने रसूल हमने भेजे हैं हमने उनके बीवी बच्चे बनाए हैं। तो औरत होती है तो बच्चे होते हैं, तो एक ज़रूरत है जो एक ख़ास उम्र पर आती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आदमी अपने बीवी बच्चों में पढ़कर आदमी अल्लाह को भुला दे। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ घर में होते, लेकिन जैसे ही नमाज का वक्त हो जाता आप फौरन एक लख्त वहाँ से निकल जाते, ऐसे लगता कि आपसे हमारा कोई ताल्लुक ही नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में ही फरमाया फ़इन्ना अव्वल फितनत बनी इसराइल कानत फिन्निसा, बनी इसराइल का जो फितना शुरू हुआ वो इन्हीं औरतों से शुरू हुआ, औरत का फितना। और इस पर ये बात ऐसी नहीं है कि लोगों को समझाया जाए, इसलिए कि लोग अच्छी तरह जानते हैं कि आज औरत बतौर फितना कहाँ कहाँ शामिल होती है, कहाँ कहाँ उसे इस्तेमाल किया जाता है। आदमी 10 रुपये का साबुन भी अगर ख़रीदना चाहता है, 5 रुपये की कोई चीज़ ख़रीदना चाहता है, तो उसे एक खूबसूरत औरत की तस्वीर बताई जाती है, फिर माल बेचा जाता है। वहाँ से लेकर आला से आला किस्म की चीज़ों तक के लिए, तशहीर के लिए उसे इस्तेमाल किया जाता है, और हर फितने के लिए औरत की तस्वीर बतलाई जाती है। तो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक़े मस्दूक की बात सच नज़र आती है, जो आज हम जिसका नज़ारा आज हम कर रहे हैं। तो यही बात हमारी समझ में आती है कि जिसमें बताया गया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस जिसमें कहते हैं अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है कि दो चीज़ें ऐसी हैं जिसमें इब्ने आदम बूढ़ा होता है और उसी से जवान भी होता है। जैसे बताया गया अल-हिर्सु अलल उम्र, आदमी का उम्र पर हिर्स करना कि हर आदमी चाहता है 40 साल 50 साल 100 साल आदमी की उम्र जितनी भी हो जाए, लेकिन वो मरना नहीं चाहता, वो चाहता है कि मैं और जीऊँ, इस दुनिया में और रहूँ, वो मरना नहीं चाहता है। तो यही हदीस में बताया गया है वल-हिर्सु अलल माल, और माल तलबी की हिर्स, माल हासिल करने की ख्वाहिश, इन्हीं दो चीज़ों को लेकर आदमी ऐसा होता है, जवान भी होता है बूढ़ा भी हो जाता है, ये दो चीज़ें उसके साथ साथ चलती हैं।
तो इंसान को गौर करना चाहिए। जैसे कहते हैं एक अच्छी हदीस जो मैंने बार बार पढ़ा भी है और इसमें आपने भी सुना होगा, सही बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना है, मदीने का ज़माना है, जिसमें कहते हैं अम्र बिन औफ अल अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो बदरी सहाबी हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह अन्हु को माल लाने के लिए, यानी खराज का माल लाने के लिए, जजिये का माल लाने के लिए बहरैन भेजा। तो अबू उबैदा बिन जर्राह बहरैन गए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहरैन वालों से मुसालहत कर ली थी और वहाँ अमीर बना दिया था अला बिन अल हज़रमी रज़ी अल्लाह अन्हु को। तो जब उनके वापस आने का वक्त हुआ, जब वो आ रहे हैं तो जाहिर बात है माल के साथ आ रहे हैं, बहरैन से जो जिज़िये का माल है वो सारा माल इकट्ठा करके वहाँ से वापस मदीना आ रहे हैं। और मदीने में सहाबा को पता है, और वो ऐसा ज़माना था गुरबत का, इफ़लास का, और सहाबे किराम जैसे कहते हैं तो सारे अंसार को भी मालूम हो गया कि अबू उबैदा आ रहे हैं और माल लेकर आ रहे हैं। तो उनके आने का वक्त ऐसा था कि वो फजर की नमाज का वक्त, फजर की नमाज का वक्त उनका मदीना वापस आकर मस्जिद नबी में वो डालते थे और आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात होती थी, माल की हवालगी होती थी। तो वो फजर की नमाज का वक्त वो हुआ कि जब वो वापस आए सफ़र से, सफ़र का वक्त था, सफ़र की वापसी उसी वक्त हुई। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फजर पढ़ाया तो सलाम फेर कर देखा कि सारी मस्जिद भरी हुई है, सहाबे किराम सारे के सारे अपने अपने महल्ले की मस्जिद छोड़कर मस्जिद नबी आ गए हैं, मस्जिद नबी के महल्ले में आ गए हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो देखा सारे सहाबा को, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए, जैसे हदीस के अल्फाज हैं फतबस्समा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हीना रआहुम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा सहाबे कराम को तो मुस्कुरा दिए, समझ में आने वाली बात थी, फजर की नमाज अपने अपने महलों में पढ़ने वाले सहाबा आज मस्जिद नबी में मौजूद थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बात कह दी, कहा अज़न्नुकुम क़द समिअतुम अन्न अबा उबैदा क़द जाअ बिशै, मुझे लगता है कि तुमने सुन लिया है कि अबू उबैदा माल लेकर आ रहे हैं, माल लेकर आ रहे हैं। क़ालू अचल या रसूल अल्लाह, सीधे साधे सहाबा इकराम थे, अस्सहाबतु कुल्लुहुम अदूल, क़ुरबान जाइए इन सहाबा पर, इनके सब्र पर, इनके हौसलों पर, इनकी कुर्बानियों पर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अगर तुम उहद के पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च करोगे तो सहाबा इकराम ने जो कुछ खर्च किया है उसकी ज़रा सी मकदार को भी तुम पानी पाओगे। तो सहाबा इकराम ने भी कह दिया अजल या रसूल अल्लाह, बिल्कुल आपने सही कहा अल्लाह के नबी। काल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब सुनिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं फअबशिरु, खुश हो जाओ, खुश हो जाओ, तुम मायूस नहीं होगे, उम्मीद रखो ऐसी चीज़ तुमको मिलेगी जिससे तुम खुश हो जाओगे। फवल्लाह मल फ़ख्र अख्शा अलैकुम, कसम खुदा की मुझे ये डर नहीं है कि तुम, मैं इस बात को लेकर तुम्हारे लिए नहीं डरता कि तुम फ़कीर हो जाओगे, मोहताज हो जाओगे, तुम्हारी मोहताजी से फ़ख्र फाका से मुझे डर नहीं है। वलाकिन अख्शा अलैकुम अन तुबसत अलैकुम दुनिया, लेकिन मैं तुम्हारे बारे में डरता हूँ कि दुनिया तुम पर फराख कर दी जाए, दुनिया तुम पर कुशादा कर दी जाए, दुनिया तुम्हारे लिए फैला दी जाए, दुनिया तुम्हारे सामने रख दी जाए जैसे तुमसे पहले लोगों के लिए रख दी गई थी, और तुम उस दुनिया के बारे में एक दूसरे को पीछा करने की कोशिश में लग जाओ, और दुनिया के माल कमाने के लिए एक दूसरे पर बाजी ले जाने की कोशिश करो, और तुम वैसे हलाक हो जाओ जैसे तुमसे पहले लोग हलाक हो गए। अल्लाह अकबर।
ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम के ताल्लुक से कही, तो फिर हमारी और आपकी क्या मजाल है? अल्लाह ताला मुझे और आपको दुनिया ज़रूर दे, लेकिन इतनी ज़रूर दे कि हम किसी के मोहताज न बने और हम गरीबों की मजबूरों की मदद कर सकें। अल्लाह ताला जो कुछ हमें दे उसमें बरकत दे, आमीन। तो दुनिया जिसके बारे में कहते हैं, दुनिया के बारे में जो खौफ है दुनिया की शहवतों से, दुनिया की जो शहवतें हैं, एक चीज़ होती है दुनिया की ज़रूरत, लेकिन ज़रूरत से बढ़कर जो चीज़ें हो जाती हैं अल्लाह ताला से आदमी जो गाफिल हो जाता है, जैसे सूरह बकरा आयत नंबर 268 में अल्लाह ने फरमाया, अश्शैतान यईदुकुमुल फक्र व यअमुरुकुम बिल फहशा वल्लाहु यईदुकुम मग़फिरतन मिन्हु व फज़ला। अश्शैतान यईदुकुमुल फक्र, शैतान है जो तुमको फकीरी से डराता है। आदमी कुछ खैरात करना चाहेगा, कुछ खैर व खैरात करना चाहेगा, तो शैतान डराएगा कि तू गरीब हो जाएगा, तू मजबूर हो जाएगा, तुझे ज़रूरत पड़ेगी, तेरे बच्चों को ज़रूरत पड़ेगी, घर में बीवी ने कुछ लाने को कहा है, तो जो पैसा जेब से निकलता है फिर वापस जेब में चला जाता है, इस शैतान का बहकावा है। और शैतान फहश का हुक्म देता है, लेकिन वही पैसा जब फहश में खर्च करने का मौका आता है तो आदमी दो हाथों से खर्च करता है। वल्लाहु यईदुकुम मग़फिरतन मिन्हु व फज़ला, लेकिन अल्लाह ताला है जो मग़फिरत और मेहरबानी और फ़ज़ल का वादा करता है। तो इसीलिए कहते हैं कि दुनिया अल्लाह ताला नेकोकार को भी देता है, बुरे को भी देता है, दोनों हासिल करते हैं, लेकिन आखिरत सिर्फ नेकोकार को मिलती है जो जन्नत की शक्ल में होती है। आदमी आखिरत के लिए कोशिश करे। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, यह हदीस हमारे साथ है, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन्न नफ्सन लन तमूत हत्ता तस्तकमिल अजलहा, जिब्रील अमीन ने मेरे दिल में ये बात डाली है कि कोई आदमी उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक कि वो अपना वो सारा हिस्सा ले ले जो अल्लाह ने उसके लिए लिखा हो। अल्लाह ने मेरे लिए दुनिया से जितना चावल लिखा है, जितना माल लिखा है, जितना पानी लिखा है, उसमें से एक कतरा भी अगर बाकी है तो मैं दुनिया से जाऊंगा नहीं। मरते हुए भी लोग हलक में कभी पानी डाल देते हैं, हाँ डालते कि नहीं डालते, डाल देते हैं। कभी लोग आखिरी निवाला खाते खाते गले में अटक के मर जाते हैं, क्या हुआ भाई गले में खाना अटक गया, लेकिन गया कि नहीं गया, गया, वो दाना उसका था। एक रुपये के लिए झगड़ा हो के आदमी मर जाता है, लेकिन रुपया लेके मरता है। तो दुनिया में जितना अल्लाह ने लिखा है उतना मैं लेके मरूंगा। अल्लाह ताला ने कहा लन तमूत नफ्सन, कोई नफ्स कोई दीरूह हरगिज़ दुनिया से नहीं जाएगा, हत्ता तस्तकमिल अजलहा, जब तक कि उसकी मुद्दत पूरी ना हो जाए, जब तक कि जो टाइम अल्लाह ने लिखा है उसी टाइम पर वो दुनिया से जाएगा, तो वक्त से पहले कोई नहीं जाएगा। जैसे बाज मुसलमान भी कहते हैं और हिंदुओं का तो अकीदा ही है, अकाल मूर्त जिसे कहते हैं, अकाल मूर्त यानी वक्त पर नहीं मरा, बहुत पहले मर गया। और हम बाद में अरे ज़रा जल्दी उन्होंने चले गए, जल्दी कौन भी नहीं जाता है, जल्दी कोई भी नहीं जाता है, जो जिस वक्त जाता है वो उसी का वक्त है, अल्लाह ने वही टाइम उसके लिए लिखा है। अब आप मैं तावील कर रहे नहीं, बच्चे छोटे थे, हाँ ये था वो था, नहीं था कुछ भी नहीं था। अल्लाह ने किसी को 20 साल के लिए पैदा किया है तो उसी को उसकी उम्र है, किसी को 20 मिनट 20 सेकंड के लिए पैदा किया है तो वही उसकी उम्र है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फत्तकुल्लाह, अल्लाह ताला से डरो, व अजमिलू फित तलब, रोजी रोटी के मामले में अच्छाई से काम लो,
यानी रोज़ी हासिल करो लेकिन हलाल ज़राए से, अच्छे तरीक़े से। आज रोज़ी हासिल करने के बहुत सारे तरीक़े हैं, हराम तरीक़े ज़्यादा हैं, हलाल तरीक़े कम हैं। कितने लोग हैं ऐसे ऐसे रास्ते आ जाए हैं, पेटीएम से लूटने वाले हैं, कैशबैक के बहाने लूटने वाले हैं, मुसलमान भी हैं। कितने हम लोग देखते हैं व्हाट्सएप के ज़रिए से, कैसे कैसे लोग वो समझते हैं कि हमने फलां को ठग लिया। कितने कर्ज़दार हैं, कितने लोगों से कर्ज़ लेकर धोखा देते हैं, लोगों से कर्ज़ लेते हैं, कर्ज़ लेकर लोगों को धोखा देते हैं, कर्ज़ वापस नहीं करते, समझते हैं कि हम कामयाब हो गए, फलां को धोखा दे दिया, इसको धोखा दे दिया। कहा कि वाजमिलु फित तलब, और साथ साथ ये भी कहा वला यहमिलन्ना हदुकुम, कहीं ऐसा ना हो, कहीं आप ये ना सोचें कि अगर तुम्हारी रोज़ी रोटी आने में थोड़ी ताखीर हो जाती है, अगर आप समझते हैं कि मुझे उतनी रोज़ी नहीं मिलती जो मैं चाहता हूँ, कभी कुछ ताखीर हो जाती है, अन यतलुबहु बिमासियतिल्लाह, अल्लाह ताला की नाफरमानी के ज़रिए रोज़ी हासिल करो। हलाल रास्ता थोड़ा कठिन दिखता है, मुश्किल दिखता है, तो चलो हराम से हासिल करो, हराम का रास्ता आसान है। तो ये बात बता दी गई, इस बात को मैं हमेशा अपने बच्चों से भी कहता हूँ, فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُنَالُ مَا عِنْدَهُ إِلَّا بِطَاعَتِهِ, अल्लाह ताला के पास जो नेमतें हैं उसकी इताअत के ज़रिए हासिल की जाती हैं, उसकी नाफरमानी के ज़रिए हासिल नहीं की जा सकती। अल्लाह से आप कोई इनाम लेना चाहते हैं, कोई बच्चा अपने तालीम में अच्छी डिग्री लेना चाहता है, अच्छा कॉलेज लेना चाहता है, अच्छा फ्यूचर लेना चाहता है, तो अल्लाह की इबादत करे, नमाज़ों की पाबंदी करे, माँ बाप की इताअत करे, बड़ों की इज़्ज़त करे, हमसायों के साथ खैर सुगाली करे, दावा का काम करे, अल्लाह को खुश करे जो खुश करने के ज़राए हैं। अगर आप ये चाहें कि मुझे अच्छा जॉब मिल जाए, अच्छी नौकरी मिल जाए, अच्छी बीवी मिल जाए, मैं नाफरमानी करता रहूँगा, नेवर, ऐसा हरगिज़ नहीं होगा, ये हरगिज़ नहीं होगा। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला युनालु मा इंदहु इल्ला बिताअतिह, आप अल्लाह की इताअत करेंगे तो अल्लाह की मेहरबानियाँ मिलेंगी, अल्लाह का फ़ज़ल व करम मिलेगा, अल्लाह की नवाजिशें मिलेंगी, ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह ताला अपने लोगों को देता है, अपने औलिया को देता है, अपने दोस्तों को देता है। इसीलिए आखिरत की तैयारी में हम दिल लगाएं। अनस रज़ी अल्लाहु अन्हु की हदीस है जिसमें कहते हैं कुन्तु नहीतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूर, मैंने तुम्हें कब्रों की ज़ियारत से मना किया है, अला फ़ज़ूरुहा, तुम कब्रों की ज़ियारत करो। तो जैसे हमने ज़ियारत का लफ्ज़ बदल लिया है, यो जो कितने दिन के बाद ज़ियारत होती है, 3 दिन के बाद, ये जो दफनाने के बाद 3 दिन की ज़ियारत, उसके बाद 10 दिन के बाद भी होती है, तो 10 दिन के बाद की ज़ियारत है, 40 दिन के बाद की है, उसके बाद बरसी होती है, इस बीच में कोई और भी चला जाता है, तो इस तरह से हज़रत का भी काम होते रहता है, तो ये सिलसिला चला रहता है, ये ज़ियारत नहीं। इस हदीस में जो ज़ियारत की बात कही है विज़िट, लेकिन असासी तौर से आखिरत की याद दिहानी के लिए, ख़बरों का हाल देखकर, कब्रिस्तान का हाल देखकर अपने आप को याद करने के लिए करूँगा, लेकिन कब्रिस्तान भी वैसे होनी चाहिए जिसे देखकर आप याद कर सकें कि आखिरत क्या है। लेकिन किसी ऐसे कब्रिस्तान में चले जाएं आप जहां दफन होने के लिए आपको 1 लाख से 3 लाख तक देने पड़ते हों, हाँ यहाँ एक कब्रिस्तान हमारे पास, तो वहाँ दफन होने के लिए 3 लाख देने पड़ते हैं, और भला क्यों, भला नहीं, ये बड़े वली यहाँ हैं, इनके जीवार में, इनके हमसाए में अगर आप जाना चाहेंगे तो आपको 3 लाख देने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर वहाँ अलग अलग सेक्शंस हैं, VIPs का अलग सेक्शन है, हमने दुनिया में देखा है, लेकिन कब्रिस्तान में जहाँ खबर में लोग सो जाते हैं वहाँ कोई भेदभाव नहीं होता, लेकिन वहाँ भी आप इस तरह की भेदभाव रखेंगे तो फिर आदमी को आखिरत की क्या याद आएगी। और वहाँ खबरें भी ऐसे बनाई जाती हैं कि लगता है कि आदमी किसी पार्क में आ गया है, तो आदमी कहा कि नहीं,
قبرستان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قبرستان جاؤ, ہاں قبرستان کو دیکھو. کیوں؟ اس کی علت بتائی گئی, سبب بتایا گیا, ریزن بتایا گیا. فَإِنَّهَا تُرِقُّ الْقُلُوبَ فَإِنَّهَا تُرِقُّ الْقُلُوبَ فَإِنَّهَا تُرِقُّ الْقَلْبَ رقیق, یعنی وہاں جائیں گے تو دل آپ کا نرم ہوگا. یہ سنگ دل, پتھر دل جو ہمارے بن گئے ہیں, یہ پتھر دل سے آدمی کے اندر سنگ دلی تھوڑی دور ہوگی, آدمی کے اندر سنگ دلی ختم ہوگی, آدمی تھوڑا اللہ تعالیٰ کو یاد کرے گا. وَتَدْمَعُ الْعَيْنِ آنکھوں سے آنسو آئیں گے. آج ہمارا حال کیا ہے, پہلے تو ہم بلا وجہ جاتے نہیں قبرستان, اس کے بعد جب جاتے بھی ہیں تو ایسے جاتے ہیں, وہ ایک 15-20 منٹ کا ٹائم ہوتا ہے, کچھ اپنوں سے وقت گزارنے میں, موبائل سے گزارنے میں ٹائم ہو جاتا ہے, تدفین ہو جاتی ہے, اس کے بعد امام صاحب کچھ کہتے ہیں اور ہم وہاں سے واپس آ جاتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی وہ پوری کہاں ہوئی؟ کہا کہ آنکھوں سے دل نرم ہو, آنکھوں سے آنسو نکلے. آج کس کے آنکھوں سے آنسو نکلتا ہے قبرستان جا کر؟ نکلتا ہے کیا شعیب صاحب؟ کون ایسا اللہ والا ہے جو قبروں کی حالت دیکھ کر اس کی آنکھوں سے آنسو نکلے, وہ سمجھے کہ کسی دن مجھے یہیں آنا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں احادیث کی کتابوں میں ہو کر رہ گئیں, لیکن عملی زندگی میں, پریکٹیکل زندگی میں نہ میں اسے محسوس کرتا ہوں نہ آپ محسوس کرتے ہیں. میرے بھائیو, ضرورت اس بات کی ہے کہ اس صحیح اسلام کو ہم سمجھیں, صحیح اسلام کو اپنا کر اپنی زندگیوں میں اللہ کے نبی کی ملفوظات کو پڑھ کر آخرت کی تیاری کرنے کی کوشش کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں بتلائی ہیں, ایک دل نرم ہوتا ہے, آنکھوں سے آنسو آتے ہیں, آخرت کی یاد آتی ہے, وَتُذَكِّرُ الْآخِرَةَ آخرت کی یاد بھی آتی ہے جب آدمی قبرستان جاتا ہے. دیکھیے, اسی لیے ہارون رشید مشہور کیا ہیں, خلیفہ ہیں, ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے ایک بڑا سا بنگلہ بنایا. ہاں, تو بنگلہ بنا سکتا ہے آدمی, اچھا سا گھر بنا لے, کوئی بات نہیں, اچھا سا گھر بنا لے, لیکن کوشش کرے کہ اس گھر میں اللہ کا ذکر ہو, اللہ کی یاد ہو, قرآن مجید کی تلاوت ہو, غیر شرعی کام نہ ہو. لیکن آج کل جیسے ہم لوگ دیکھتے ہیں, بڑا سا گھر بناتا آدمی ہے تو اس گھر کے لائق فرنیچر میں سب سے پہلی چیز جو لاتا ہے وہ ایک دیوار برابر ٹی وی ہوتی ہے. کیا ٹی وی ہو؟ ہوم تھیٹا, اتنی بڑی ٹی وی ہوتی ہے. اب اس گھر میں اللہ کی رحمت کے فرشتے کیسے آئیں گے؟ پہلے چھوٹا سا پکچر چلتا تھا, اب اتنا بڑا دیوار, وہ بھی ٹچ اسکرین والا, سارے بیٹھ کے دیکھیں, اب اس گھر میں رحمت کے خزانے کیسے نازل ہوں گے؟ تو کہا کہ یہی ہارون رشید ہیں. دیکھیے اس وقت کے لوگ کیسے تھے, انہوں نے بڑا سا محل بنایا, اور محل بنانے کے بعد بڑے بڑے لوگوں, شعراء, ادباء, علماء, بڑے بڑے لوگوں کو دعوت دی, سارے لوگ آتے گئے, تعریف کرتے گئے, خلیفہ کیا آپ نے بنایا ہے, کیا خوبصورت پتھر لگائے ہیں, کیا ڈیزائن ہے, کیا کلر ہے, جیسے آج کل کے لوگ کہتے ہیں. ہاں, تو شاید بنانے والا شاید اتنا نہ بنایا ہو, لیکن تعریف کرنے والے ویسے تعریف کرتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن ابو العطاہیہ وہ بھی ایک شاعر تھے, تو ابو العطاہیہ نے بالکل صحیح کہا, کہا عشما بدا لک سالمن. ابو العطاہیہ نے کہا فی ظل شاہقۃ القصور یغدی علیک بمشتہیت مع الغدو مع الغ مع الغ, یعنی انہوں نے صاف طور سے کہا کہ ٹھیک ہے, اتنا بڑا محل آپ نے بنا لیا ہے, جب تک ہے چاہے آپ رہیں, کوئی بات نہیں ہے, جتنے سال بھی آپ رہیں رہیں گے, لیکن ایک دن ایسا آئے گا کہ یہاں سے آپ کو کیا ہونا پڑے گا, اس گھر کو آپ چھوڑنا پڑے گا. تو آخر میں انہوں نے کہا, جب یہ لمبا لمبا شعر ہے اس کو میں پورا نہیں کر سکا, کہا فَهُنَاكَ تَعْلَمُ مُقِنًا مَا كُنْتَ إِلَّا فِي غُرُورٍ فَإِذَا النُّفُوسُ تَغَرْغَرَتْ
लेकिन एक मौका ऐसा भी आएगा कि जब गरगराए मौत आ जाएगा, बिजफीर हशरजत सुदूर, जो सीनों की सांस को बंद कर देगा, सीना तो सीनों में आवाज़ निकलेगी, सीने में आवाज़ निकलेगी, सांस उखड़ने लगेगी। فَهُنَاكَ تَعْلَمُ مُقِينًا مَا كُنْتَ إِلَّا فِي غُرُورًا, यकीन के साथ आपको मालूम हो जाएगा कि आप धोखे में थे। हारून रशीद खलीफा थे, नेक थे, कई मरतबा हज करते थे, हज में जाते थे तो बड़े बड़े अइम्मा उनके साथ जाते थे, उलमा मुज्तहिदीन, तो वो रोने लगे जब ये सुना, तो रोने लगे, तो आसपास के लोग उनको मलामत करने लगे, अबुल अताहिया को, क्या आपने खुशी के मौके पर रुला दिया हारून रशीद को। तो हारून रशीद ने क्या कहा मालूम, दौ यानी छोड़ो छोड़ो, तो इसके अलावा किसी ने मुझे सही बात नहीं बताई। क्या बोला, अबुल अताहिया के अलावा सब ने तारीफ कहा, लेकिन अबुल अताहिया ने क्या किया। आजकल का जमाना उल्टा है, आजकल चंद ऐसे लोग भी हैं जिनको बताया जाता है तो वो जड़ से उखड़ जाते हैं, आलिमों के खिलाफ, वाइजीन के खिलाफ, सुलहा के खिलाफ जड़ से उखड़ जाते हैं और फिर उल्टा सीधा बकने लगते हैं। अल्लाह सबको हिदायत दे। तो मैं सारे लोगों से कहूँगा कि अपनी बात को ख़त्म करते हुए कुछ और बातें हैं, लेकिन इसके आज के जो हमने पढ़ा है कि सलफ़ का तरीक़ा ये नहीं है कि दुनिया ही को सब कुछ समझें, आखिरत को नज़रअंदाज कर दें, ये सलफ़ का तरीक़ा नहीं है। इसके लिए मैं एक दुआ जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारहा पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ वल कस्ली वल जुबनी वल बुख़ली वल हर्म, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो दुआएँ हैं जिससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाह मांगते थे। बाज़ दुआ में कहा गलबति दैनी व कहरि रिजाल, कर्ज के गलबे से, लोगों के कहर से, ये सारी दुआएं अच्छी दुआएं हैं, इसे पढ़ते रहें, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया, आमार उम्मती मा बैन सित्तीन इला सबईन, मेरी उम्मत की जो उम्रें हैं वो 60 से 70 साल के बीच में हैं और उसके बाद बहुत कम लोग पार करते हैं। तो अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह सुबहान व तआला मुझे और आपको आखिरत की तैयारी करने की तौफीक दे। अल्लाह सुबहान व तआला मुझे और आपको आखिरत के लिए भरपूर तैयारी करने की तौफीक दे और दुनिया इतनी दे कि हम किसी के मोहताज ना हों, इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजार सकें। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाह ताला हम सब से दीन की खिदमत लेता रहे। इन्नल्लाहु मलाइकतहु युसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह ताला जितने लोग मौजूद हैं सबको अच्छी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए, दुनिया और आखिरत की नेमतें अता फ़रमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।